Hello students, good evening to you all. In today's video we will discuss about the another important topic in the unit 1, and this is the pathway of the water absorption. In previous video we have studied about the methods or the mechanisms of the water absorption. The water absorption can be occur actively as well as passively. Actively, where the energy is required, or passively, where the energy is not required. In active absorption, root cells expenditure their energy to accumulate the salts or directly accumulate the water. Those were called the osmotic and non-osmotic theories. Passive absorption mein energy kharch nahi hoti in the form of the ATP. So in passive absorption, it is directly by the simple diffusion. In today's video, we will discuss about the pathway of the water absorption. So firstly, we will revise that what is the water absorption. There are two mechanisms in the translocation of the water. One was the absorption, another is the transport. So soil se water ka प्लांट की रूट्स तक आना, और रूट में भी पर्टिकुलरली जाइलम तक, नॉट द रूट हेयर्स, नॉट द रूट कॉर्टेक्स, रूट के जाइलम तक वाटर का आना, ये एब्जॉर्प्शन कहलाता है. एक बार रूट के जाइलम में जब वाटर आ जाता है तो जाइलम के थ्रू पूरे प्लांट में ट्रांसपोर्ट होता है फ्रॉम द जाइलम ऑफ द रूट टू द जाइलम ऑफ द स्टेम एज वेल एज द जाइलम ऑफ द लीव्स एंड ब्रांचेस. दैट कॉल्ड द ट्रांसपोर्ट. सो पर्टिकुलरली व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द एब्जॉर्प्शन, सो देर आर टू पाथवेज फॉर द वाटर एब्जॉर्प्शन. There were two methods. One is the active method, that another is the passive method. But if we talk about the pathway, so there are total two pathways. One is the apoplastic pathway and another is the symplastic pathway. One is the apoplastic pathway, another is the symplastic pathway. For better understanding of these two, apoplastic and symplastic, we will firstly summarize or revise some anatomy portion. So suppose this is the soil. This is the soil system. This is a single root. Okay, it will have a root here. So if you talk about the anatomy, in a root, this is the root, transverse section of a root. Okay, because if we cut from this place or this place or even this place, it will seem rounded, or it will seem the circular from the upper surface. On the outer surface, this is the epidermis. At the epidermis, root hairs are present. These are the root hairs. After the epidermis, there will be the ground tissues or the cortex. So this region is the cortex. After the cortex, there is the presence of endodermis. Roots mein endodermis present hoti hai, which regulate the uptake of the water. So this green region is the epidermis, sorry, endodermis, not the epidermis. Epidermis is the outermost region. After the endodermis, the vascular bundles are present, that is the xylem and the phloem. So before the water will absorbed from the soil and it will reach up to the xylem from this place. This is the soil. तो सॉइल से जाइलम तक जाने के लिए इसको एक पाथवे क्रॉस करना पड़ेगा. रूट हेयर सेल्स क्रॉस करनी पड़ेंगी, फिर एपिडर्मिस में एंट्री लेनी पड़ेगी, फिर उसके बाद कॉर्टेक्स को क्रॉस करना होगा, एंडोडर्मिस को क्रॉस, देन फाइनली इट विल रीच टू दी जाइलम. सो फॉर अचीविंग दिस पाथवे और फॉर अचीविंग दिस डिस्टेंस, द वाटर में गो फ्रॉम टू पाथवेज. वन इज द एपोप्लास्टिक पाथवे एंड अनदर इज द सिम्प्लास्टिक पाथवे. अगर वाटर का जो एब्जॉर्प्शन है वो एक सेल से दूसरी सेल में कनेक्शंस के थ्रू होता है, सेल टू सेल कनेक्शन प्लांट में होते हैं, प्लाज्मोडेस्मेटा. मींस पहले वाटर किसी सेल में आया, उसके साइटोप्लाज्म में एंटर किया, उसके बाद प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू दूसरी सेल में गया. फॉर एग्जांपल एपिडर्मिस थी, एपिडर्मिस से कॉर्टिकल सेल्स में, अगर प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू गया, मींस सेल टू सेल, तो उस पाथवे को हम बोलते हैं सिम्प्लास्टिक पाथवे. दैट पाथवे इज कॉल्ड द सिम्प्लास्टिक पाथवे, in which the water will move from one cell to the another cell by the cytoplasmic connections. Water will enter into the cell, into the cytoplasm, then it will transfer from the these plasmodesmatals. It is also called the transmembrane pathway. Okay, another one was the apoplast or the apoplastic pathway. Agar water ek cell se dusri cell mein, because plants have the cell wall also, without entering into the cytoplasm, अगर cell wall to cell wall water transport किए जा रहा है from cell wall of this cell to the cell wall of this cell and to the another next one,
तो इस पाथवे को हम एपोप्लास्टिक पाथवे बोलते हैं. वाटर विल नॉट एंटर इनसाइड द सेल, इट विल मूव फ्रॉम द सेल वॉल टू द सेल वॉल. सो अगर फास्ट मूवमेंट की बात करें तो सेल वॉल टू सेल वॉल जो मूवमेंट होता है, मींस जो आपका एपोप्लास्टिक पाथवे है, दिस इज द फास्टर बिकॉज वाटर को प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करके अंदर नहीं आना पड़ रहा. साइटोप्लाज्म में उसका फिल्ट्रेशन नहीं हो रहा कि वो किसी कंटेंट के साथ जो है डायरेक्ट ट्रांसफर किया जा रहा है. वाटर को अलग से फिल्टर होना पड़ेगा ट्रांसफर करना है तो एज कम्पेयर टू द सिम्प्लास्ट पाथवे द एपोप्लास्ट पाथवे इज फास्टर बिकॉज द वाटर इज मूविंग फ्रॉम वन सेल टू द अनदर सेल बाय द सेल वॉल इन द एपोप्लास्टिक पाथवे. बट इन द सिम्प्लास्ट पाथवे इट विल फर्स्टली एंटर इन टू द साइटोप्लाज्म, देन इट विल मूव टू द नेक्स्ट सेल बाय द साइटोप्लाज्मिक कनेक्शंस, दोज आर द प्लाज्मोडेस्माटा. सो जनरली इफ दिस इज आस्क्ड विच वन इज द फास्टर, सो एपोप्लास्ट पाथवे विल बी फास्टर. सो वी विल सी द बोथ पाथवेज इन द डायग्राम. This is the soil, these are the root hair cells or the epidermis. After that, suppose this is a cortex cell, this is an endodermis cell and this is a pericycle cell and this is the xylem. So water is moving, is absorbing from the plant is absorbing water from the soil and it accumulated into the root hair cells from where it is transporting, it is being absorbed and it is transferring to the next cell by the cell wall only. So this green line are representing the cell wall to cell wall movement. The water is not moving inside. Water अंदर नहीं जा रहा cell में, cell wall to cell wall move कर रहा है. जैसे ही endodermis पे पहुँचते हैं तो endodermis में ना एक specialized thickenings present होती हैं. Suppose this is the endodermis, okay? And these are those thickenings. जैसे water आया cell wall to cell wall, suppose ये cell wall थी, another next इससे previous cell की, ये water आया यहाँ इसकी cell wall में आ गया. तो यहाँ cell wall to cell wall जब water move करता, suppose this red is showing the water movement. तो जैसे सेल वॉल टू सेल वॉल मूव कर रहा था, यहाँ ये बैरियर दोनों तरफ, ये जो बैरियर हैं जिनको हमने कैस्पेरियन स्ट्रिप्स बोला है, कैस्पेरियन बैंड्स या कैस्पेरियन स्ट्रिप्स, ये बैरियर होते हैं, ये सेल वॉल टू सेल वॉल मूवमेंट को यहीं स्टॉप कर देते हैं. सुबेरिन की थिकनिंग होती है, ये सेल वॉल टू सेल वॉल मूवमेंट को यहीं स्टॉप कर देंगे. तो एपोप्लास्टिक पाथवे इज टर्मिनेटेड इन द एंडोडर्मिस. एंडोडर्मिस से आगे पाथ जो वाटर है वो एपोप्लास्टिकली नहीं जा सकता. सो ऑल्दो इट इज़ वेरी फास्टर, एब्जॉर्ब होते ही तुरंत एंडोडर्मिस तक पहुंच गया, इतना पाथवे जो होता है वो एपोप्लास्टिक होता है. बट नॉट नेसेसरली द एपोप्लास्ट इज ओनली एसेंशियल फॉर द एब्जॉर्प्शन ऑफ द वाटर. एंडोडर्मिस से आगे वाटर को 100% सिम्प्लास्टिक पाथवे से ही मूव करना पड़ेगा. मींस यहां तक वाटर आने के बाद वाटर को इनसाइड मूव करना पड़ेगा. अब जैसे इनसाइड आया एंडोडर्मिस में, तो फिर वो सिम्प्लास्ट पाथवे के थ्रू, साइटोप्लाज्मिक कनेक्शंस के थ्रू आगे जाता है. सो बोथ ऑफ दीज पाथवेज आर इंपॉर्टेंट इन दियर ऑन रेफरेंसेज. सो ऐसा नहीं है कि वाटर जो एंडोडर्मिस तक जो है एपोप्लास्ट के थ्रू ही आएगा हमेशा. सम ऑफ द वाटर, सम ऑफ द अमाउंट इज ऑल्सो ट्रांसपोर्टेड, इज ऑल्सो ट्रांसफर्ड फ्रॉम द रूट सेल्स और द रूट हेयर सेल्स टू द एंडोडर्मिस और डायरेक्टली टू द जाइलम बाय सिम्प्लास्टिक पाथवे. मोस्ट ऑफ द वाटर जो होता है सेल वॉल तक के थ्रू ही आता है और एंडोडर्मिस पे आके अंदर सिम्प्लास्ट पाथवे अचीव करता है. बट कुछ अमाउंट ऑफ वाटर जो आपका डायरेक्ट स्टार्टिंग से ही सिम्प्लास्ट पाथवे को भी एक्वायर करता है. ओके, सो फास्टर इज द एपोप्लास्ट, मोर अमाउंट ऑफ द वाटर इज ट्रांसपोर्टेड एपोप्लास्टिकली, बट सिम्प्लास्ट पाथवे इज नेसेसरी फॉर द एब्जॉर्प्शन ऑफ द वाटर अप टू द रूट्स जाइलम. सो दीज आर अबाउट, दिस इज अबाउट द सिम्प्लास्ट एज वेल एज द एपोप्लास्ट पाथवे. वेरी सिंपली द एपोप्लास्ट पाथवे इज थ्रू द सेल वॉल, सिम्प्लास्ट पाथवे इज थ्रू द प्लाज्मोडेस्माटा और द साइटोप्लाज्मिक कनेक्शंस. यू कैन रीड अबाउट दिस टॉपिक इन द इन आवर नोट्स दैट वी हैव डिस्कस्ड इन द क्लासरूम लेक्चर्स. And I will also share the PDF file. You can also refer this PDF file for studying this topic, the apoplastic and symplastic pathway. So that's all for today. Have a nice day.